संजू, मैं प्रेग्नेंट हूँ। ये अपने पति को कहती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। ये सुनकर इसका पति बहुत खुश होता है और कहता है, ये खुशखबरी मैं अभी जाकर सभी को बताता हूँ। नहीं, ये सही समय नहीं है। शादी को अभी 2 ही महीने हुए हैं। मैं अभी इस बच्चे के लिए तैयार नहीं हूँ। हमारे यहाँ भगवान ने इतनी बड़ी खुशी भेजी है, इसे स्वीकार करने में क्या ही बुराई है। तुम थोड़ा समय लेकर सोचो, फिर मुझे बताना। ये इसके पास आती है और कहती है, मेरा फाइनल डिसीजन है कि मुझे अभी बच्चा नहीं चाहिए, पर इसमें क्या ही बुराई है। देखो, अभी बहस करने का कोई फायदा नहीं है। मैं कल रात को ही एबॉर्शन की दवाई खा ली थी। ये सुनकर इसका पति बहुत गुस्सा होता है और इसे घर से निकाल देता है।